हेलो दोस्तों, आज मैं एक नया टॉपिक को लेकर आया हूँ जो चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट के बारे में। यह दवा किस किस बीमारियों में इसका उपयोग होते हैं, इसके कितने डोज होते हैं, इसके कितने साइड इफ़ेक्ट होते हैं, यह सारी बात इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे। चेस्ट एंड कोल्ड का कॉम्बिनेशन सिट्रीजिन 5 mg, फेनाइलफ्राइन 10 mg, पैरासीटामोल 325 mg मिला हुआ होता है। चेस्ट एंड कोल्ड एक एंटी हिस्टामाइन टैबलेट होता है जो कि एक साथ कई बीमारियों को निदान करता है। यह दवा बहुत ही कारगर माना गया है। इसका उपयोग हम लोग नाक से पानी बहना, सिर में दर्द होना, गले में दर्द होना, नाक में दर्द होना, बुखार होना, आँखों से पानी आना, आँखों में जलन होना, खांसी में, बलगम खांसी में, शरीर में खुजली होना, शरीर में दाना दाना निकलना और बुखार होना, किसी भी प्रकार के एलर्जी में, मौसम एलर्जी में, कॉमन एलर्जी में, किसी भी प्रकार के एलर्जी में इसका उपयोग किया जाता है। कॉमनली एलर्जी में देखा जाता है सर्दी, खांसी, बुखार होना, शरीर में दर्द होना और भी कई तरह के चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट का उपयोग किया जाता है। इसका डोज सुबह खाना खाने के बाद 1 टैबलेट और रात को खाना खाने के बाद 1 टैबलेट दिया जाता है। अगर किसी पेशेंट को कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम होते हैं तो इसे TDS यानी कि 3 टाइम भी चलाया जाता है। बाकी ये दवा डॉक्टर अपने देख रेख में ही देते हैं, क्योंकि चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट को डॉक्टर लोग बॉडी वेट के हिसाब से यह दवा को चलाया जाता है, क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे कि कब्ज़ बनना, चक्कर आना, घबराहट होना और भी कई तरह के लक्षण हो सकते हैं। ऐसे में आप अपने डॉक्टर से जाकर तुरंत मिलें। यह दवा सभी मेडिकल स्टोर पे आसानी से उपलब्ध होता है।